साउंड इफेक्ट, जिसके बिना वीडियो बिल्कुल अधूरा है। और मैं अपनी वीडियो की सारी साउंड इफेक्ट यूट्यूब से उठा के यूज करता हूँ, लेकिन आज मैं खुद घर पे ही अलग अलग तरीके से साउंड इफेक्ट बनाने वाला हूँ और लास्ट में उससे एक फाइनल प्रोडक्ट। तो सबसे पहले मैंने घर पे ही बहुत सारी अलग अलग चीजों से साउंड इफेक्ट बनाने का ट्राई करा, जैसे स्विच को ऑन ऑफ करते हुए। फिर मैंने एक गिलास लिया और उसके ऊपर चम्मच मार के साउंड रिकॉर्ड किया। फिर मैंने नल खोल के पानी गिरता हुआ साउंड रिकॉर्ड किया और फिर कीबोर्ड और लैपटॉप से निकलने वाला साउंड रिकॉर्ड किया। और इसके बाद मैंने टीवी को FM मोड लगा के लास्ट के लिए साउंड रिकॉर्ड किया। और ये रहा फाइनल प्रोडक्ट, जिसको बनाने में 2 घंटे से भी ज्यादा लगे।